अगर आप लोग अपने मोबाइल फोन में बीजीएमआई खेलते हो और अगर आप लोग उसमें ये पूछूं कि जो आपका बीजीएमआई है वो 1 मिनट के अंदर आपका कितना डेटा यूज करता है, 1 घंटे में आपका जो बीजीएमआई है वो कितना डेटा यूज करता है, तो मुझे पता है काफी सारे लोग बीजीएमआई लवर्स है उनको पता ही नहीं होगा। आप लोगों ने आज तक जो है बीजीएमआई तो बहुत सारा खेला, लेकिन भाई साहब कभी आपने ये गौर नहीं किया कि 1 मिनट में आपका बीजीएमआई कितना डेटा यूज करता है, 1 घंटे में आपका बीजीएमआई कितना डेटा यूज करता है। नहीं पता ना, कोई दिक्कत नहीं है, तुम्हारा भाई बताए। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, बहुत मेहनत लगी यार इस कंटेंट को बनाने के लिए, बहुत सोच रहे हैं, बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज लाइक कर देना और नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना पबजी बीजीएमआई की फैक्ट वीडियोस देखने के लिए। हमारा जो बीजीएमआई है वो 1 मिनट के अंदर अप्रोक्स 900 से 800 केबी जो है वो यूज करता है पर मिनट, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं घंटे की तो भाई साहब तकरीबन 40 से 50 एमबी जो है वो हमारा 1 घंटे के अंदर बीजीएमआई यूज करता है हमारे मोबाइल डेटा